हेलो मिस्टर परमजीत सर, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। परमजीत सर जी प्लीज पिकअप द कॉल। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस्टर परमजीत जी प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।